that when it comes to so when we take certain decision related to managerial decision, it is purely depend which kind of cost involved, whether it is fixed cost. Then of course, even though we take the decision whether to stop or continue, still those costs will be incurred, or it is semi variable cost or it is variable cost, and accordingly we will compute the total cost and final decision need to be taken or to be considered. Then thereby only we have seen which is the best profitable mix or best sales mix, whereby we calculate at a different level. There is three product, and if there are different mix is there, X, Y, Z, and with the ratio of 3:2:1. So amongst this, which is the best sales mix, or 1:2:3. So again, it is not the cost, because you see, marginal costing is basically teaching us that decision need not be taken on profit. Decision is to be taken on contribution. What is the basic fundamental of marginal costing? Because fixed cost is going to be incurred. आप उसको नहीं रोक सकते. तो आपने डिसीजन किस पे लेना है? वेरिएबल कॉस्ट. वेरिएबल कॉस्ट को कंसीडर करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यू हैव टू टेक सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट एंड यू विल गेट द कंट्रीब्यूशन एस्पेक्ट. सो बेसिकली दैट्स व्हाई वहां पे जब हम लोग पीवी रेशियो भी कैलकुलेट करते हैं, सो व्हाट इज द फॉर्मूला? इट्स नॉट प्रॉफिट डिवाइड बाय सेल्स, रादर इट इज कंट्रीब्यूशन डिवाइड बाय सेल्स. एंड एंटायर लॉजिक आपने देखा रहेगा ऑफ मार्जिनल कॉस्टिंग. Made the calculation of your break-even point in quantity or in unit or in rupees or value or volume or sales at desired. सब पे जहाँ भी आप logic apply करोगे, it is always PV ratio or your contribution per unit. वो बहुत ही primarily stake होता है to take managerial decision or to take any cost and management aspect of entire organization or a specific department also. So ये पूरा का पूरा depend करता है कि किस type के cost आपके incur हो रहे हैं, उन cost में से कितना variable cost है, कितना semi variable cost है, कितना fixed cost है, and accordingly आप decision ले सकते हैं. Of course वो सारे cost मिला के आपको total cost मिलता है, and total cost के बाद ही आप decide कर सकते हैं भाई हमने किस टाइप के डिसीजन लेने हैं, वेदर इट इज प्रॉफिटेबल फॉर द कंपनी और इट इज लॉस मेकिंग फॉर द कंपनी, सो ऑन एंड सो फोर्थ. सो दिस इज हाउ आर मैंने तो सर्विस स्टार्ट करा था. आपने बोला कि सर्विस कॉस्टिंग नहीं लेना है इसके लिए. दिस इज ऑल ऑपरेटिंग एंड सर्विस कॉस्टिंग. वी विल सी आफ्टर द एग्जाम. दैट्स आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी टेक इट इन सब्सिक्वेंट पार्ट ऑफ इट, नॉट नाउ, आफ्टर द एग्जाम. So we had this kind of questions whereby we took different decision, okay, which is the best profitable sales mix, or whether we should accept, whether we should continue with the same machinery or we should buy, or we should make or buy, aise sare managerial decision ka basic fundamental is your marginal cost, okay. We had a very good concept of what you can call it as key factor also. In such cases, if there is certain key factor, so thereby, and I have given you one additional question also, okay, in thereby it is not the contribution which plays vital role,
बियॉन्ड कॉन्ट्रीब्यूशन इट इज कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट प्लेज वाइटल रोल. सो आप देखोगे कॉन्ट्रीब्यूशन वाइज अगर आप देखोगे सो आपको दिखेगा एक्स इज फर्स्ट वाई इज सेकेंड एंड जेड इज थर्ड. बट कॉन्ट्रीब्यूशन पर की फैक्टर देखोगे तो जेड जो थर्ड था वो फर्स्ट आ गया, वाई सेकेंड रहा और एक्स जो फर्स्ट था वो थर्ड. सो दिस इज ऑल्सो अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फंडामेंटल कि जब ही इट इज बियॉन्ड मार्जिनल कॉस्टिंग विच वी हैड नॉट सीन इन द फर्स्ट चैप्टर ऑफ मार्जिनल कॉस्टिंग एंड इट्स अ पार्ट ऑफ मैनेजरियल डिसीजन. ऑफकोर्स द बेसिक्स इज मार्जिनल कॉस्टिंग ओनली बट इट इज बियॉन्ड basics of marginal costing whereby decisions are taken on not the contribution but contribution per key factor. And anything could be the key factor, might be your labor can be the key factor, but jo bhi key factor rahega wo variable cost hai, variable in nature rahega. Might be your material can be the key factor, might be your overhead total cost is a key factor, kuch bhi key factor ho sakta hai. The logic I told you why variable cost, because contribution per key factor wahi aayega jo variable ka aspect, not the fixed part. So this is how we have seen all the different type of questions in managerial decision, whether we should accept the offer और वी शुड रिजेक्ट द ऑफर. ओके, ये सारी चीजें हमने देखी एंड बेस हमारा वही था मार्जिनल कॉस्टिंग का कंसेप्ट एंड उसी को लेके आगे बढ़ते गए एंड वी टुक सर्टेन डिफरेंट एक्स्ट्रा कैलकुलेशन एंड फाइनली वी टुक द डिसीजन और वी गॉट द मैनेजरियल डिसीजन वेदर टू एक्सेप्ट और टू रिजेक्ट. Or whether to continue that product or whether to drop that product. ऐसे सारे बहुत सारे sales mix के और questions हैं. Yes. So can we consider time as a key factor? A time for labor, yes. As well as machinery also. Machinery no. अगर fixed cost है तो नहीं. अगर variable है तो yes. Fine, sir. अभी मेरे पास लिमिटेड आर ऑफ मशीनरी यूज करने के लिए मेरे को मिल रहा है, देन ऑफ कोर्स इट इज अ की फैक्टर. फिर मैं देखूंगा कि कौन से प्रोडक्ट में सबसे कम मशीनरी आर लग रहा है, उसको मैं ज्यादा प्रोड्यूस करूंगा. आर यू गेटिंग व्हाट इज द लॉजिक ऑफ की फैक्टर? लॉजिक ऑफ की फैक्टर इज कि जो चीज मिनिमल है, जो लिमिटेड है, जो कम में अवेलेबल है, उसको मैं ऑप्टिमम यूज करूँ. ऑप्टिमम कभी यूज कर पाऊंगा जिस प्रोडक्ट के लिए उसका सबसे कम रिक्वायरमेंट इज द फंडामेंटल ऑफ की फैक्टर. एज ही हैज आस्क्ड द क्वेश्चन तो मुझे एक बार वो उसको रेफरेंस देना ही पड़ेगा. जैसे हमारे क्वेश्चन में अनफॉर्चुनेटली इसमें एक ही क्वेश्चन था की फैक्टर का, बट दूसरा मैंने इसको रीड्राफ्ट करके दिया था बच्चों को और सॉल्व करके मैंने आंसर भी बच्चों को टैली करवाया था. सो यहाँ पे क्या किया, यहाँ भी देखो टाइम ही की फैक्टर है ना. 18,600 घंटे ही है मेरे पास. अब मैं 18,600 घंटे में कौन सा प्रोडक्ट बनाऊ, जेड बनाऊ, वाई बनाऊ या एक्स बनाऊ? सो मैंने क्या बोला, मैं वो प्रोडक्ट को बनाऊंगा जो सबसे कम टाइम लेगा. मेरा सबसे कम टाइम लेने वाला प्रोडक्ट कौन सा है? जेड है. और देखो कॉन्ट्रीब्यूशन यही पहला नंबर पे आएगा. दिस इज द बेसिक फंडामेंटल. जैसे आपने मशीन आर बोला तो मशीन आर भी मेरा की फैक्टर हो जाएगा, तब भी मैं देखूंगा कि कौन सा सबसे कम है. बट अगर अभी यहाँ पे मटेरियल लूंगा तो मटेरियल में देखो पूरा उल्टा पुल्टा हो जाएगा. मटेरियल में वाई विल बी द फर्स्ट, जेड विल बी द सेकेंड एंड एक्स विल बी द थर्ड. यस और नो? क्योंकि सबसे कम केजी कौन ले रहा है? वाई. उससे ज्यादा केजी ऑफ मटेरियल कौन ले रहा है? जेड. और उससे भी ज्यादा केजी ऑफ मटेरियल कौन ले रहा है? एक्स. So, जो लिमिटिंग फैक्टर है, जो लिमिटेड इन अवेलेबिलिटी में है, उसमें से हमको क्या ढूंढना पड़ता है कि भाई जो सबसे कम उस चीज को वापर रहा है, जिसमें सबसे कम कंजम्पशन है, उसका प्रोडक्शन सबसे हाई होना.
और किसी को कोई डाउट? थैंक यू सर. थैंक यू. नो सर, नो डाउट. ओके. लाइकवाइज हमने इसके क्वेश्चंस करे, रिवीजन भी किया. वी वेंट वेरी स्लो बिकॉज दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. पूरे कॉस्ट एंड मैनेजमेंट टॉपिक का बेस है. इनफैक्ट ऑल टॉपिक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. देन स्टैंडर्ड नहीं पढ़ा हमने. स्टैंडर्ड सबसे लास्ट में लेंगे. फिर डायरेक्टली हम लोग बजटिंग में चले गए. क्यों? बजटिंग वॉज अ बेस ऑफ अगेन मार्जिनल कॉस्टिंग. वहां भी वेरिएबल एंड फिक्स था. तो हमने सबसे पहले फ्लेक्सिबल बजट देखा जहाँ पे हमने तीनों कॉस्ट को सेग्रीगेट किया और उनका टोटल डिफरेंट लेवल ऑफ एक्टिविटी पे हमने ढूंढा भाई विच इज द बेस्ट पर्टिकुलर यू नो आई मीन टू से लेवल ऑफ प्रोडक्शन और यूनिट वेयर बाय वी गेट द यू नो हाईएस्ट प्रॉफिटेबिलिटी. सो वी हैव सीन this fixed and flexible budget. So whether it is 75% or 80% or 100%, which is the best for us to, so we found at 100% it is 6 rupees, which is the best for us to produce. Similarly dusra question dekha, fir humne cash budget ke questions dekhe. तो कैश बजट में हमने देखा कि फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट वी नीड टू प्रिपेयर द वर्किंग नोट. वर्किंग नोट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. वर्किंग नोट में हम पूरा यहाँ पे तो इसका वर्किंग नोट ही नहीं है. हमने पूरा वर्किंग नोट करके बच्चों को सिखाया था. दिस वाज योर फ्लेक्सिबल बजट. देन दिस वाज योर कैश बजट. कैसे वी नीड टू कंप्यूट यू नो व्हाट इज expected cash in the month of budgeted period, which is given by the question by the examiner, and accordingly finally after making this only we can go for budget. And again opening balance of cash will be given. We will add up all. We will get the closing. That closing will be opening for subsequent month. Again we will do same. And then again we will be opening. Likewise we did 2-3 questions and we understood the logic of cash budget also. After that I have taught you the concept of production budget, okay, and concept of sales budget. It was very simple. So aise karke baki all are but these two are very technical, flexible and cash budget. This is how we have completed these two topics. Any difficulties as far as budgeting is concerned? If not, then let us have the little revision and practice of MCQs. Are you ready for that? Yes. इवन लास्ट टाइम ऑल्सो वी डिड. जब भी हमारा पहला टेस्ट था तभी भी हमने ऐसे ही टेस्टिंग करा था बच्चों को और प्रैक्टिस करवाया. आज भी हम वही करेंगे. ओके. क्वेश्चन इज लाइक दिस. A budget is plan of action expressed in financial term, non-financial term, financial and non-financial term, or subjective matter. Financial term. Absolutely right answer. Yes, sir. Financial term. बहुत सही चीज आपको आता है. अरे रे रे कौन गाना सुना रहा है? गाना बंद करो भाई. देखो गाना बिना लगा के चली जाती. नेक्स्ट क्वेश्चन. बजट इज प्रिपेयर फॉर इनडिफिनाइट पीरियड, डेफिनेट पीरियड, पीरियड फॉर अ ईयर और पीरियड फॉर 6 मंथ.
डिफाइंड रहता है, अनडिफाइंड रहता है, और पर्टिकुलरली एक साल के लिए रहता है या सिक्स मंथ के लिए रहता है, कैसा होता है? डिफाइंड पीरियड. डिफाइंड पीरियड, ओके. मतलब आपको फंडामेंटल्स क्लियर है? यस सर, यस. वेरी नाइस. ये तुम हंसोगे बट आंसर सही है यार तुम्हारे. लेट मी सी. सर वैसे एग्जाम की डेट क्या है? 3rd December ना. डेट मतलब टाइम टेबल आ गया भाई, नहीं पता अभी. देखा नहीं सर. फर्स्ट ऑफ ऑल सर ले ओ, 3 को अपना पेपर है, इसलिए कल मैं लेक्चर नहीं लूंगा एक्स्ट्रा. ओके, आई वांट टू गिव टाइम फॉर यू टू गेट गुड मार्क्स. ओके, बजटरी कंट्रोल सिस्टम नॉट डिफाइंस द ऑब्जेक्टिव एंड पॉलिसी ऑफ प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, फाइनेंस डिपार्टमेंट, मार्केटिंग डिपार्टमेंट और कल्चरल डिपार्टमेंट. कल्चरल डिपार्टमेंट सर. कल्चरल डिपार्टमेंट. Okay, then the next question is some practical practice. करवाता हूँ थोड़ा. Theoretical बहुत हो गया, अब practical answer दे. Read and give me the answer. Sir, 9,600 and 14,400. क्या बोला अविनाश? 9,600 एंड 14,400. यस सर. अदर स्टूडेंट?
other student, please let me know whether this answer which is given by Avinash is correct or not. Yes, sir, it's correct. Okay, Shitija is also telling it is correct. Shitija, can you tell me how you derive this amount of 9,600 and 14,400? Because the cost of material at 50,000 was 8,000. Okay. So at 100%, it was going to be 16,000. So accordingly, at 60% and 90%, it was 9,600 and 14,400. Or directly, can't we do, if on 50 it is 8, then how much will be in 60? If 50 is 8,000, then how much will be on 90? That also 9,600. Yes. Yes, sir. Okay. So, let us take few more questions. Get me the answer for this. Iska answer bataiye. So 27,000. Other student, please let me know whether his answer is right or not. Let others also solve, Avinash. Sir, 28. Dekho, abhi change hone laga. Theek hai, aur? गच्ची खा गए बहुत लोग. 28,000. अच्छा मुझे इसमें बताओ फिक्स कॉस्ट चेंज होगा कि नहीं. नो सर. ओनली वेरिएबल कॉस्ट चेंज होगा. इफ 60% पे 12,000 है तो 80% पे कितना है? 16 आएगा. 16 आएगा. 16 प्लस 9 कितना होता है रे? 25.
तो अविनाश का ही किसी का आंसर राइट हुआ? कैसे तुम लोग 28 बोल रहे थे? तो इतना मत समझना कि ये सारे चैप्टर्स में अच्छे क्वेश्चंस नहीं पूछे जा सकते, बहुत सारा स्कोप है टीचर के लिए। यस सर। ऐसे भी क्वेश्चन हम पूछ सकते हैं। Many things in practical I may ask, but I'm just giving you the glimpses how these two chapters objective question can be framed. So you need to have the thorough knowledge of it. So again, I'm not keeping any lecture tomorrow. So after third, whenever we'll meet, we'll start with the next topic. Huh? Probably on 6th we may take Monday को अभी से freeze कर दो। Third last lecture है आपका, last exam है, fourth last exam है ना? हाँ sir। Fourth is Saturday। Fourth को मैं शाम को लूँगा lecture। Okay? Fifth को भी लूँगा और sixth को भी लूँगा। इसलिए मैंने Friday group freeze कर रखा है कि जब भी मुझे चाहिए मैं extra lectures ले सकता हूँ। कोई टीचर बोलेगा तो बोलना सर का फिक्स है, उन्होंने ऑलरेडी फ्रीज कर दिया ये थी। यस सर। वी नीड टू कंप्लीट टू मोर चैप्टर्स। चलो बताओ, की फैक्टर इज आल्सो नोन एज लिमिटिंग फैक्टर, हेल्पिंग फैक्टर इज नहीं है सर की फैक्टर। हाँ तो क्या है, वही तो पूछ रहे हैं। लिमिटिंग फैक्टर सर। यस द राइट आंसर इज लिमिटिंग फैक्टर। यस सर, राइट आंसर इज लिमिटिंग फैक्टर। और ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं सर। लेकिन आपने क्या पूछा सर, एक बार क्वेश्चन देख लो ना आप। की फैक्टर इज आल्सो नॉट नोन एज, हाँ सॉरी, द राइट आंसर इज हेल्पिंग। यस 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 सर, बोलते टाइम वो पूछा। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। और आप लोग इसलिए क्वेश्चन को रीड करना, नहीं तो ऐसे एरर हो जाएंगे। The volume of production. Yes, the right answer is the volume. इसलिए मैंने अभी बोला था कि ये सारे टाइप देखा मैंने कैसे दोनों टॉपिक से क्वेश्चन पूछे है ना, चाहे वो मैनेजरियल डिसीजन हो, चाहे वो बजटरी कंट्रोल हो। सिर्फ अभी फिक्स फ्लेक्सिबल पे पूछा, ऐसे कैश बजट पे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, so hello, sir. हाँ जल्दी पूछो, you have only few seconds. All the best sir, other students. हाँ पूछ। ये अपना new student है तो पहले के chapter के lecture कहाँ मिलेगी? YouTube पे मिलेगी? हाँ मेरे YouTube video पे देख ले।